दोस्तों ये इंटेक्स की 8 kg की मशीन थी। इसमें प्रॉब्लम, चलो मैं आप लोग को दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम हो रही है। तो कैसे आप लोग पता कर सकते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या इशू है, क्या वजह हो सकती है। तो आप कैसे पता कर सकते हैं ईजिली है। हालांकि नई, बहुत ज़्यादा नई मशीन नहीं है, अरे बहुत पुरानी मशीन नहीं है तो नई, लेकिन इसका यूज़ करना भी बहुत लोगों को सही से नहीं आता। अगर सही से इस्तेमाल करेंगे, सही से यूज़ करेंगे तो इतने जल्दी ख़राब नहीं होता गियर हो, चाहे गियर लोकल हो चाहे ओरिजिनल हो। अगर सही से इस्तेमाल नहीं होगा तो कब ख़राब हो जाएगा कोई नहीं जानता। सही से इस्तेमाल करना ज़रूरी है। तो ऐसे में पानी को अच्छे से भर लें, फिर वापस से इसको अगर कपड़ा डालना है तो कपड़ा थोड़ा कम डालें ताकि अच्छे से, मतलब कपड़ा धुल भी जाए और अच्छे से घूमे। अच्छे से पानी में घूमना चाहिए, ये नहीं कि उसमें कपड़ा ज़्यादा डाल दिए, पानी कमी है तो फिर कपड़ा अच्छे से घूमेगा भी नहीं, और नहीं घूमेगा तो फिर वो लोड पड़ना है मोटर पे, गियर पे, जहाँ कमज़ोर पाएगा वहाँ पे प्रॉब्लम आएगी। ऐसे में बहुत सारे रीज़न होते हैं, बहुत लोग नहीं भी पकड़ पाते, ये भी है। तो ऐसे में अभी चालू करके हम दिखाते हैं कि एक्चुअली इसमें हो क्या रहा है। तो कुछ आइडिया आप लोग को मैं दे रहा हूँ अभी। एक तो तरीका ये है कि ये हम पुल्ली को पकड़ लेंगे, पुल्ली को पकड़ लेंगे। पकड़ने के बाद देखेंगे कि ये उधर पल्सलेटर को घुमाएंगे। पल्सलेटर थोड़ा घुमा तो, हाँ किधर की, एक साइड की घुमा, आवाज़ सुन सकते हैं। दूसरी साइड की देखो, इधर की अगर घुमा रहा है तो नहीं घूम रहा है, मतलब ऐसे में हम देखो ऐसे घूम रहा है, फर्स्ट क्लास घूम रहा है, हाथ से घुमाने पे ये घूम रहा है। ऐसे दोनों, दूसरी साइड घुमा, दूसरी साइड भी ऐसे घूम रहा है। लेकिन हम जैसे ही पुल्ली को पकड़ते हैं, देखो ये हमने पुल्ली को पकड़ के रखा है, देखो ये कट कट की आवाज़ आ रही है। घुमा घुमा, हमने पलक को लगा दिया है। स्विच को करते हैं ऑन। स्विच को हमने ऑन किया। अब देखो ये टाइमर की है, स्विच को घुमा, ये अब ऑन हो गई है हमारी मशीन, मतलब चल रही है। देख सकते हैं फर्स्ट क्लास चल रही है, देखने में लग रहा है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, चल रही है। लेकिन हम जैसे ही इसको पकड़ रहे हैं, पकड़ के दिखा रहे हैं अभी, ये गियर देखो, ये दूसरी साइड की दिखा दें, इधर तो रुकने पे नहीं रुक रही है। ऐसे में ओवरलोड का होना, कपड़ा ज़्यादा होना, पानी की कमी होना, यही सब वजह होती है गियर ख़राब होने की। अच्छी मशीन हो चाहे ख़राब मशीन हो, अगर ओवरलोड होगा तो कोई ना कोई इशू आएगा। तो बस उतना ही, जितना ज़रूरत उतना ही डालें। पानी को बढ़ा दें, पानी को ज़्यादा, कपड़े के हिसाब से पानी को बढ़ाएं। कपड़ा जिस हिसाब से डालें, बस कपड़े को कम रखें। अच्छे से घूमना चाहिए, अच्छे से घूमेगा तो जल्दी गियर भी नहीं ख़राब होगा, मोटर भी नहीं इशू आएगा। ऐसी ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। चैनल पे नए सब्सक्राइब, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके गाइस, थैंक यू।